फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी होस्ट नीरू। मेरी यूनिक हैप्पी किचन में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे कि पानी पूरी का मस्त मसालेदार पानी कैसे बनाएं। आइए चलते हैं किचन में। ये धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता जो मैंने काट के पहले से रखा हुआ, और ये थोड़ी सी बूंदी ऊपर से ऐड करने के लिए, ये अदरक छोटा कटा हुआ, और ये 3-4 हरी मिर्ची, नींबू का रस, ये इमली का पेस्ट जो इसमें हम डालेंगे, ये जीरा पाउडर 1 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर, 1 टेबल स्पून गरम मसाला, ये काला नमक 1 टेबल स्पून, और स्वाद अनुसार आपका ये नमक, ये धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून। आइए हम इसे पीसते हैं। फ्रेश धनिया को मिक्सी के जार में डालेंगे। अच्छी तरीके से हम इसको इसमें डाल के और बाकी की चीजें हम डालते हैं इसमें। थोड़ा हरी मिर्ची जो हमने 3-4 पीस हरी मिर्ची काट के रखी हुई, ये जिंजर थोड़ा सा जो हमने काट के रखा हुआ है, ये थोड़ा गरम मसाला ऐड करेंगे, ये लाल मिर्ची पाउडर, ये धनिया पाउडर, ये काला नमक, ये स्वाद अनुसार नमक सादा, जीरा पाउडर, ये इमली का पेस्ट है जो हमने ऑनलाइन से परचेज किया था, 1 टेबल स्पून ये भी है, और नींबू का रस 2 चम्मच हमने नींबू का रस रखा था। ये हम इसमें सारा मिला के अब इसको हम जार को बंद करके इसमें पीस लेंगे, और बाकी की बूंदी हम ऊपर से ऐड करेंगे। मसाला पीसते हैं। ये देखिए, पीस के देखिए कितना गाढ़ा पेस्ट बन गया है। हमें जितना जरूरत होगा हम उतना डालेंगे, और बाकी का हम स्टोर करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। जब आपको कभी खाने का मन करे तो आप निकाल के इसको बना सकते हैं। हमने ये 1.5 गिलास पानी लिया हुआ, 1.5 गिलास में 3 चम्मच हम ऐड करेंगे, इतना काफी हो जाएगा इसमें। और ये ऊपर से बूंदी ऐड कर देंगे इसमें। पानी में नमक और मिर्ची का पूरा बराबर का हिसाब है, और अच्छा जायकेदार बनाएगी। देखिए तो कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में। पानी आपका पूरा रेडी हो गया है। प्लीज मोर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ऑन माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।